पूनम जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। पूनम जी, दिल से दिल का रिश्ता है हमारा। पूनम जी, दिल से दिल का रिश्ता है हमारा। दिल की हर धड़कन पर नाम है तुम्हारा। दिल की हर धड़कन पर नाम है तुम्हारा। आई लव यू पूनम जी, आई मिस यू पूनम जी। पूनम जी, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक यू सो मच।